बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, स्टैमर करते हैं बहुत। हाँ, चक्की पीस लीजिए, चलिए चक्की पीस लीजिए। और बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, हकलाते हैं। अपने घर में होते हैं, अपने खानदान में होते हैं। हाँ, तो उन्हें कराना क्या है, मैं ये बता रही थी कि आप उनको क्या बताओ करने के लिए। उनको उज्जाई प्राणायाम बताइए करने के लिए। अभी हम उज्जाई करेंगे आज। वो थायराइड के लिए बहुत अच्छा होते हैं उज्जाई प्राणायाम। अभी हम कराओगी? हाँ, कराने जा रहे हैं, बस वो तो 2-3 मिनट का है, ज्यादा नहीं है। तो उज्जाई प्राणायाम उन बच्चों को कराइए आप, जिससे कि वो बच्चे बोलने लगे। बहुत सारे जो बहुत हकला के बोलते हैं, अगर उन्हें आप लगातार 10 से 15 मिनट रोज कराएंगे तो वो 1 से 1.5 महीने में उनका हकलाना ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो चलें अब हम लोग उज्जाई प्राणायाम कैसे करते हैं। ये जो है ना, गले को टाइट कर लेंगे बिल्कुल। बहुत सारे लोग जैसे ओम बोलते हैं वैसे करते हैं, वैसे नहीं करना है, ओम नहीं करना है। इस गले को एकदम टाइट कर लीजिए। गले में एकदम टाइटनेस आ जानी चाहिए। गले को अकड़ा लें, अंदर से एक चीख निकालिए, गला बिल्कुल टाइट हो जाए। ये डबल चिन के लिए भी बहुत अच्छा है, तो और खर्राटे के लिए बहुत अच्छा है उज्जाई प्राणायाम। कल किसी ने पूछा था मुझसे कि खर्राटों के लिए कौन सा प्राणायाम है, तो अनुलोम विलोम तो है ही, लेकिन आप उज्जाई करते रहेंगे रोज 5 से 7 मिनट के लिए उज्जाई करें और ये बहुत अच्छा हो जाएगा। आपका खर्राटे रात में नहीं आएंगे। हाँ, ऐसे बैठ जाएं वज्रासन में, और उसके बाद सुखासन में भी बैठ सकते हैं। अगर कोई वज्रासन में नहीं बैठ पा रहा है तो आप सुखासन में बैठ जाओ। तो यहाँ पे गले को एकदम टाइट कर लें, गले को बहुत टाइट करके एकदम रखें। अंदर से चीख निकालें मुंह बंद करके। अंदर से सांस लेके यहाँ पे भरेंगे। सांस लेके कहाँ पे भरेंगे, अंदर से सांस लेके यहाँ पे भरेंगे, यहाँ तक। और फिर अपने चिन को यहाँ लगा देंगे। सांस रोके रहेंगे, लेकिन जब सांस टूटने लगे तो राइट साइड बंद कर लिया हमने। सांस टूटेगी, राइट साइड बंद करके लेफ्ट से छोड़ देंगे। फिर एक बार करेंगे, राइट साइड बंद करके लेफ्ट से छोड़ देंगे। फिर एक बार करेंगे, देखें गले को बिल्कुल टाइट करेंगे, टाइट। पेट बिल्कुल अंदर हो जाना चाहिए, क्योंकि हमने सांस ऊपर खींच ली है, तो पेट हमारा बिल्कुल अंदर हो जाएगा और गला एकदम टाइट। फिर अपने चिन को यहाँ लगा लें। जब सांस टूटने लगे तो राइट साइड बंद करके लेफ्ट से छोड़ दें, सांस को पूरा निकाल दें बाहर। इसी तरह से हम 8 से 10 बार करेंगे। एक दिन में 8 से 10 बार करेंगे। रोज आप करते रहिए। जो बच्चे हकलाते हैं, जिनको थायराइड है, वो बहुत आसानी से ठीक होना शुरू हो जाएगी। दूसरी बात, थायराइड वालों को और क्या करना है, ये चीज ऐसे करके दिन में ये ऐसे करके इसको मसाज करना है। इसको ऐसे मसाज करने हैं, किनको, थायराइड वालों को। दिन में 3 से 4 बार मसाज करने हैं। और इसको, ये गले को 8 से 10 बार, गले को ऐसे टाइट करिए 8 से 10 बार। और फिर ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। शाम को भी कर सकते हैं। ये एक प्राणायाम है जो आप खाने के बाद भी कर सकते हैं। 10-15 मिनट ले लीजिए। खाने के तुरंत बाद करने वाला तो वज्रासन है, वो स्पेशली खाने को पचाने वाला ही है। लेकिन इसको भी ये रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आपको 2 घंटे पेट खाली होना चाहिए, ऐसा नहीं है। आप 10-15 मिनट बाद इसको भी बैठे हैं, टीवी देख रहे हैं, आप हाथ ऐसे करते रहिए और ये गले का ऐसे करिए। आपके और अच्छे से और समझ आ जाए। आपके रोज कराएंगे थोड़ा थोड़ा, तो आप लोगों को थायराइड आपकी ठीक हो जाएगी। कोई क्वेश्चन है आप लोगों का किसी से संबंधित, बोलें।